तो दोस्तों ये हमारे पास है एक्टिव 500। इसमें एक कस्टमर की गलती की वजह से उसको बहुत ही बड़ा नुकसान हो चुका है। चलो क्या नुकसान हो चुका है मैं आपको बताता हूँ। देखो ये इसका गियर बॉक्स है, हमने पूरा खोल के रखा हुआ है। ये इसका पूरा गियर बॉक्स में जो ये दांते आते हैं चक्कर वो खराब हो चुके हैं। क्यों खराब हो चुके हैं चलो मैं आपको बताता हूँ। ये कस्टमर ने गाड़ी पानी में चला डाली थी, ऑयल लिमिट पानी में चलाने की वजह से इसके गियर ऑयल में पानी चला गया था। दिख रहा है ये पूरा गियर ऑयल, देखो पानी और गियर ऑयल मिक्स है, जिसकी वजह से प्रॉपर लुब्रिकेंट मिलने की वजह से ना इसके जो सिंक्रोनाइजर रिंग है वो सब आता है वो खराब हो चुका है। तो इसमें गियर शिफ्टिंग में प्रॉब्लम आने लगी थी। तो प्रॉब्लम की वजह से ये पूरा रिप्लेस करेंगे तो ये 80,000 के आसपास का ये कस्टमर को नुकसान हो चुका है। इसलिए मैं कहूँगा गाड़ी हमेशा, गाड़ी भले अपनी जैसी हो पर इसको बहुत ज्यादा पानी में चलाना ही। ये तो अच्छा है इसके खाली गियर बॉक्स में पानी गया जिसकी वजह से गियर बॉक्स खराब हुआ। क्या पता कभी इंजन में चला जाएगा तो आपका पिस्टन रिंग कोई भी चीज खराब कर सकते हैं। इसके लिए मैं बोलूंगा गाड़ी को हमेशा अच्छी से चलाना चाहिए, तो आपको भी इतने बड़े नुकसान से बच सको। ओके बाय।